हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ कुंदन राठौर। और फ्रेंड्स, ये मेरा डेल का इंस्पायरन लैपटॉप है। और इसमें फ्रेंड्स, मैं जब रात को पढ़ाई कर रहा था तो ये अचानक मेरा लैपटॉप बंद हो चुका है। फ्रेंड्स, मैंने यूट्यूब वगैरह से बहुत सारी वीडियो देखी, लेकिन उसमें कुछ सॉल्यूशन नहीं मिला मुझे। मैंने इस पावर बटन को भी 1 मिनट तक दबाए रखा, लेकिन यहाँ से भी हमारा लैपटॉप चालू नहीं हुआ। तो इसको हमें सर्विस सेंटर पे ले जाना पड़ेगा, क्योंकि फ्रेंड्स हम रिस्क नहीं ले सकते यहाँ पर खोलने की। और फ्रेंड्स, एक्चुअली वो पुराने लैपटॉप में ऐसा होता था कि वो बैटरी बाहर की तरफ होती थी, तो उसमें हम निकाल कर वापस लगा सकते थे, तो वो लैपटॉप चालू हो जाता था। जबकि इसमें हमें सर्विस सेंटर पे ही ले जाना पड़ेगा, और वहीं से हमें पता चलेगा कि इसमें मेन प्रॉब्लम क्या थी। और फ्रेंड्स, मैं आपको आगे बताऊँगा कि तो फ्रेंड्स, एक्चुअली मुझे यहाँ लैपटॉप सर्विस सेंटर पे नहीं ले जाना पड़ा, क्योंकि यहाँ अपने आप चालू हो गया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि दोस्तों, इसमें ऐसा कुछ नहीं हुआ। मतलब मेरा लैपटॉप पूरा डिस्चार्ज होने के बाद मैंने उसको वापस चार्ज में लगाया, तो वो चालू हो गया। तो फ्रेंड्स, बस इसमें ज़्यादा कोई टेंशन लेने की बात नहीं थी वैसे। सो ओके फ्रेंड।